हेलो एवरीवन, दिस पेशेंट इज ऑन वेंटिलेटर। ये पेशेंट एसीवीसी मोड पर है, जो आप वेंटिलेटर की स्क्रीन पर देख सकते हैं। आज हम बात करेंगे कि एसीवीसी मोड क्या है। तो गाइज, इस मोड पर क्या होता है कि वेंटिलेटर ने तय कर लिया जैसे कि 500 ml टाइडल वॉल्यूम को 10 ब्रीथ में ही देना। अगर इसके अलावा पेशेंट ट्रिगर करता है, सांस लेने की कोशिश करता है, तो उस टाइम वेंटिलेटर सेम टाइडल वॉल्यूम की एक ब्रीथ और दे देगा। मतलब वैसे तो ये मैंडेटरी ब्रीथ देता है, लेकिन अगर पेशेंट बीच में सांस मांगता है तो उस टाइम फुल टाइडल वॉल्यूम की एक ब्रीथ और डिलीवर कर देगा। इसलिए कभी कभी इस मोड पर हाइपर वेंटिलेशन की प्रॉब्लम देखने को मिलती है। यह पेशेंट नोरेड्रिलिन के इन्फ्यूजन पर भी है, क्योंकि इसका बीपी लो है, इसलिए इस पेशेंट को नोरेड के सपोर्ट पर रखा गया है। फ्रेंड्स, जब पेशेंट वेंटिलेटर पर होता है तो फाइट करता है, इसलिए पेशेंट को सेडेट करने के लिए मिडाजोलम का इन्फ्यूजन चलाया जाता है।